बर्तमान बड़ खबर पुणी आसुची पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसुची चक्रवात तोफान मांडास जारी है पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना घनीभूत होउची अवबाद आज राति सुधा बात्यार रूप नेब मांडास हाई अलर्ट जारी एसबू जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत नरसिम्हा क्रिएशंस पेज तेज यह संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडियोटी को शेयर करनी जदि आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता। तेबे पूर्व पार्श्ववर्ती दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर अंचल में सक्रिय होची गभीर अवबाद आज राति सुधा बात्यार रूप नेब संभावना। तेबे घनीभूत होची गभीर अवबाद दक्षिण पूर्व पार्श्ववर्ती दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर अंचल में सक्रिय रही तेबे परवर्ती समय अवबाद आहरी घनीभूत हो बात्यार रूप नेबार संभावना रही। तेबे आज राति सुधा बात्यार रूप नेबार संभावना थिबा कहिछि पाणीपाग विभाग। तेबे बंगोपसागर में सृष्ट लघुचाप राज्य में सीधासलख प्रभाव नथिले भी बाह्य बलय सह जड़ित मेघ समूह प्रभाव में 10 और 11 तारिख में दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही और पवन बेग बढ़िब। तेबे बात्यार बाह्य बलय सह जड़ित मेघ समूह प्रभाव में दक्षिण ओडिशार मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल गंजाम गजपति आदि जिले में गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा होगा बेले एसबू जिले में मध्यमरू भीषण वर्षा होबार संभावना थिबा भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिছে। तेबे भारतीय पाणीपाग सूचना अनुसार चेन्नईर दक्षिण पूर्व प्राय 830 किलोमीटर दूर में बंगोपसागर दक्षिण पश्चिम प्रांत में लघुचाप केन्द्रीभूत होउछे। तेबे अन्यपटे राज्य में शीत कमिबा सह तापमात्रा वृद्धि पाइब। आगामी 3 दिन जाए रातिर तापमात्रा विशेष परिवर्तन संभावना थिबा बेले परवर्ती 2 दिन मध्य संभाव्य बात्या जो राज्य मध्य को सामुद्रिक वायुर मात्रा वृद्धि सह राति तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री जाए वृद्धि होबार संभावना रही। तेज ये बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं आग को नुआ अपडेट आम चैनल सहित जोड़ी रहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत रही जय जगन्नाथ।